दोस्तों, हम सबके साथ भी कभी न कभी कोई न कोई दुर्घटना तो जरूर हुई होगी और हाल ही में एक दुर्घटना इंडियन आर्मी के साथ भी हो गई। शुक्रवार यानी 24 मार्च को जैसलमेर के पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज में इंडियन आर्मी कुछ मिसाइल्स फायर कर रही थी, जिसमें से 3 मिसाइल्स मिस फायर हो गई, यानी कि ढंग से फायर नहीं हुई। इस मामले से जुड़े हुए ऑफिशियल्स ने बताया कि आर्मी की एक एक्सरसाइज के दौरान 3 ग्राउंड टू एयर मिसाइल्स मिस फायर होकर जैसलमेर में ही अलग अलग जगहों पर गिर गई। जहां 2 मिसाइल्स का मलबा मिल चुका है, वहीं तीसरी मिसाइल को ढूंढना अभी जारी है। जो 2 मिसाइल्स मिली है, उनमें से एक फील्ड फायरिंग रेंज के बाहर अजासर गांव के पास मिली और दूसरी मिसाइल सत्यायार गांव के पास एक खाली जगह पर मिली। अच्छी बात यह है कि मिसाइल्स मिसफायर होने से किसी भी इंसान को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। बस जिन जगहों पर ये मिसाइल गिरी थी, उन जगहों पर गड्ढे बन गए हैं। अब किस कारण से एक्सीडेंट हुआ है, ये जानने के लिए खोज जारी है।